हाय फ्रेंड्स, दिस इज अभय कुमार राय। और आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हमारे लैपटॉप की, कंप्यूटर की, किसी की भी हमारी जो वॉल्यूम है कंप्यूटर की या लैपटॉप की वो लो हो जाती है या कभी कभी उसके आइकन पर स्पीकर के क्रॉस मार्क आता है। तो हम इसका सॉल्यूशन कैसे निकाल सकते हैं? तो सब बड़ा इजी से हमने सबसे पहले दिस पीसी पे राइट क्लिक करना है। उसके बाद हमने मैनेज पे क्लिक करना है। आ गया कंप्यूटर मैनेजमेंट और हमने सर्विसेज एंड एप्लीकेशन पर क्लिक करना है। उसके बाद सर्विसेज पर, उसके बाद हमने विंडो ऑडियो पर क्लिक करना है। उसके बाद हमने बस रिस्टार्ट करने से क्लिक करना है। और रिस्टार्ट करने के बाद हमारी जो वॉल्यूम है आप सुनोगे तो बिल्कुल अच्छे से हो जाएगी, बिल्कुल लो नहीं होगी, हाई होगी और सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। और थैंक यू। आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। थैंक यू।